जी अली भाई डील सेल हो गई है। हाँ जी वीर जी माशाल्लाह डील सेल हो गई है, ठीक हो गया। बहुत ज़रा इधर अपने वीरा भरावां दोस्तां कबूतर भाई है बच्चों की हले मैं डील लाई सी, ठीक हो गया। सेल हो गई माशाल्लाह, बड़े तगड़ी डील ही किसी अल्लाह ताला उन्हां दे नसीबा च करे, ठीक हो गया माशाल्लाह। वेखो वीर जी डील सेल हो गई, सारे परिंदे चले ने, ठीक हो। हले पैक करने काटन शाटन च फिर वहाने तुहानू। तो ये ले जी दोस्तों, ये माशाल्लाह चेक करें। सबसे पहले ये बच्चा, क्या बात है जी, क्या बात है, ब्रांड बच्चा, ठीक हो गया। पीस नंबर 1 चला गया इसके अंदर, ठीक हो गया। इसके बाद ये देखिए जी, ये डैडी कबूतर है माशाल्लाह से। ये देखिए जी, क्या बात है, क्या बात है माशाल्लाह। चेक करें, पीस नंबर 2 चला गया, ठीक हो गया। इसके बाद ये देखिए जी, क्या शानदार पट्टी है। ये सारा दिन रुली जो पट्टी थी ना, ये वो वाली पट्टी है। इसी अकाउंट के ऊपर वीडियो है। 3 पीस हो गए माशाल्लाह। ये भी गई अंदर, ठीक है। इसके बाद ये देखिए जी माशाल्लाह चीना कबूतर है बड़ा, ये हो गया जी 4 पीस वीआईपी माशाल्लाह। चेक